यामा, ये हमारा यामा है। दोस्तों बारिश हो रही है मेरे गांव में, काफ़ी अर्से के बाद हो रही है। एक माह के बाद इसमें बारिश हो रही है। तूफान में बारिश, ये तूफान नहीं है, कुछ बारिश हो रही है, हवा वगैरह बहुत कम है। इससे पहले की बारिश तूफानी बारिश शायद उसकी वीडियो मेरी डिस्क्रिप्शन में होगा, बैक ये जनाब बारिश के बाद का सीन है, आप देख सकते हैं।